मैं फैन ऑन करके चेयर पे बैठा ही था, तभी हमारा हैवेल्स का ये फैन नॉइस करने लगता है, जो अभी न्यू लगवाया मैंने 12,500 का। उसके बाद मैं हैवेल्स केयर में कॉल करता हूँ, मिस्त्री आता है, मिस्त्री बार बार कैमरे की तरफ देख रहा है, फिर मैं सीडी पकड़ता हूँ, मिस्त्री पंखे को बोलता है ठीक हो गया, चेक करो एक बार। उसके बाद मैं रिमोट से इसको चेक करता हूँ, मेरे मामा की लड़की इनको पानी पिलाने लग जाती है, मेरे को बोलते, मैं बोलता हूँ बाद में। उसके बाद ये ऊपर ठीक नहीं हुआ, फिर इसको नीचे उतार लेते हैं, मिस्त्री इसको धीरे धीरे करके सारे पार्ट इसके खोलने लग जाता है, और सारे पार्ट खोलने के बाद इसमें अंदर भी मिस्त्री चेक करता है, तो एक बोल्ट निकलता है जो नॉइस कर रहा था। उसके बाद फिर मिस्त्री इसको अच्छे से बंद कर देता है। हमने एक पंखा बाहर रख रखा था, क्योंकि गर्मी बहुत ज्यादा हो रही थी, जिससे मिस्त्री को भी हवा है और हमें भी लगती रहे। उसके बाद पैच फिट करने के बाद मिस्त्री पंखा लगाता है, बोलता है चेक करो, फिर हम इसको चेक करते हैं, बिल्कुल भी नॉइस नहीं कर रहा था। वो उसके बाद मिस्त्री चला जाता है अपने दूसरे काम।